नमस्कार दोस्तों, नेशनल 18 न्यूज़ में आपका स्वागत है। पंचकुला सेक्टर 4 के गांव हरिपुर में रविवार को डॉग बाइट के शिकार हुई 4 साल की बच्ची अनन्या की पीजीआई में सर्जरी हुई है। कुत्ते ने अनन्या के चेहरे पर मुंह के पास का मांस नोच लिया था। पीजीआई ट्रॉमा सेंटर के डॉक्टरों की टीम ने रविवार देर रात अनन्या के चेहरे की सर्जरी की। करीब 3 घंटे चली सर्जरी के बाद डॉक्टरों ने बताया कि अब उसकी स्थिति खतरे से बाहर है। उसे अभी 2 दिन और पीजीआई के डॉक्टरों की निगरानी में रखा जाएगा। इसके बाद हालात सामान्य होने पर उसे अस्पताल से छुट्टी दे दी जाएगी। बच्ची के चेहरे पर घाव इतना गहरा था कि उसका जबड़ा दिख रहा था। डॉक्टरों का कहना है कि फिलहाल सर्जरी कामयाब रही। अनन्या के इलाज का पूरा खर्च नगर निगम पंचकुला ने उठाने का फैसला किया है। हम उम्मीद करते हैं अनन्या जल्द ठीक होकर अपने घर पहुंचेगी। देखते रहिए नेशनल 18 न्यूज़।